अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ज़ोहैब साद वकार रियल उस्ताद की एक नई एपिसोड के साथ आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग आ गए हैं DHA 5 ब्लॉक J और K। क्यों आए हैं इधर दोबारा से, हमने क्यों विज़िट किया है, उसका जो मेन रीज़न ये है कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पजीराई दी हमें। हमारी लास्ट जो हमने इस सेक्टर को जो है वो कवर किया था, बहुत सारे लोगों ने हमारे साथ, जिन लोगों के प्लॉट्स निकले उन्होंने अपनी इन्वेंट्रीज़ हमारे साथ शेयर की और हमसे वक्तन फ़वक्तन जो है वो पूछते रहे इसके बारे में कि ये एज़ एन इन्वेस्टमेंट उनके लिए कैसी रहेगी। आज की इस वीडियो के अंदर आप लोग स्टार्टिंग में एक मेगा किस्म की डेवलपमेंट इस एरिया के अंदर देख रहे होंगे। वो तमाम लोग जिनके जहनों में ये चीज़ थी कि जिस तरह DHA ने पहले DHA 6 और DHA वैली के अंदर लोगों के साथ किया, इस एरिया के अंदर भी सेम ही उन लोगों का फ्यूचर होगा। बट जो हकीकत है वो उससे बिल्कुल ऑपोजिट है। हमें ज़बरदस्त किस्म का काम और ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट इस एरिया के अंदर नज़र आ रही है। जिस टाइम के ऊपर साथ भी हम लोगों ने शुरू में वीडियो बनाई थी इसके ऊपर, थोड़े से उस टाइम पे जो इसके हवाले से, इस प्रोजेक्ट के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन थी वो इतनी ज़्यादा क्लियर नहीं थी। अभी बहुत ज़्यादा क्लैरिटी भी आ गई है। जिन लोगों की निकल आए हैं उनके लिए कुछ गुड न्यूज़ हैं, वो हम इस वीडियो के अंदर आपके साथ आगे जाके शेयर करेंगे। जी साद भाई, क्या कहना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से हैं। DHA फेज़ 5 इस्लामाबाद सेक्टर J&K ओवरसीज़ ब्लॉक जो कि DHA ने इस तर्ज के ऊपर लॉन्च किए कि सिर्फ एक ओवरसीज़ इंडिविजुअल ही जो कि नाइकॉप के साथ है इसके ऊपर अप्लाई कर सकता है। रोशन पाकिस्तान डिजिटल अकाउंट के थ्रू इसकी पेमेंट करेगा और इसी तरीके से बहुत ही ओवरसीज़ वाला सिलसिला रखा कि आपके लिए फाइनली एक फ़ायदे का सौदा DHA ने 2020 में लॉन्च किया और फाइनली वो 2021 में उसने एक बेहतर रंग लेकर आएगा और 2021 के थर्ड क्वार्टर में इस जगह में पोजीशन आएगी। जिस स्पीड से इधर डेवलपमेंट हो रही है, यानी जिस पैच पे हम खड़े हुए, ये पैच ऑल दो फील्ड है, इससे पहले एग्जिस्ट भी नहीं करता था। हमारी गाड़ी भी हमने बहुत पीछे से की तरफ खड़ी की थी और उस तरफ हमने जितना चलाई थी गाड़ी लास्ट टाइम जब आए थे, यानी कि तो इधर नहीं आ सकते थे, बट अभी रास्ते बन गए, इधर नहीं आ सकते थे। फिर हमारे पीछे जो रिवर बॉडी है, आज का मजे की बात यह है कि उस रिवर बॉडी के अंदर भी मशीन्स लगी हुई हैं, काम कर रही हैं। कि बहुत सारे लोगों के ये सवाल है कि भाई फ्लड आ हमारे प्लॉट बह जाएंगे। लास्ट टाइम फ्लड आ गया था तो दो चार डैम का काम ऑलरेडी FWO ने शुरू कर दिया है। जब डैम होगा तो वो उस लेवल तक जिसमें जितना पानी वो स्टोर कर सकेगा वो करेगा और एक स्पेसिफिक उसकी परसेंटेज निकालेगा कि अगर ओवरफ्लो कर रहा है तो जितना बड़ा दरिया हमारे पीछे और इसको और गहरा किया जाएगा। अच्छा, वैसे अगर थोड़ा सा साथ भी दिखाते चलें तो आप इसको देख सकते हैं कि इसकी डेप्थ अच्छी खासी है और थ्रू आउट द वे अगर आप इसको देख रहे हो तो आपको रिटेनिंग वॉल्स का सेटअप जो है वो नज़र आएगा। इस साइड के ऊपर कुछ लोग भी नज़र आ रहे होंगे जो कि काम कर रहे होंगे रिटेनिंग वॉल के ऊपर। पानी भी बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल क्लियर वाटर है ये। यानी मेरा तो स्विमिंग करने का दिल कर रहा था इसके अंदर, बट ये कि ठंड बहुत ज़्यादा है, वो इजाज़त नहीं दे रही। जी साथ भाई, तो ये एक उस तरीके से बहुत ज़बरदस्त स्पेस रहेगा। यानी ये दोनों ओवरसीज सेक्टर सच में एक जीते जागते दरिया के साथ जो कि बीच में से इसके गुजर रहा है, एक बहुत खूबसूरत इफेक्ट देगा और डेफिनेटली गेटिंग ऑन इन टाइम जब आप लोग यहाँ पे, वो तमाम लोग जिनके निकले हैं या फिर जो यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, ख़रीदो फरोख्त करेंगे, जब कभी अपने फ्यूचर में घर बनाएं, मछली पकड़ने का इरादा हो तो इस पॉइंट के ऊपर आ जाइएगा, हमें भी बुलाइएगा इंशाल्लाह उस पार्टी पे, हम भी वो पार्टी इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे। अच्छा साथ भाई, थोड़ा सा ये बताएं कि जब शुरू में ये प्रोजेक्ट आया था तो उस टाइम पे ये चीज़ बताई जा रही थी कि इसकी जो इंस्टॉलमेंट्स होंगी वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होंगी अगर आप सेल करेंगे तो इस टाइम के ऊपर आप ये बताएं कि अभी क्या इन्फॉर्मेशन है। देखिए, इसके ऊपर 3 किस्म के उन्होंने इंस्टॉलमेंट प्लान दिए थे, 3 किस्म की प्राइसेस दी थी। 10 मरले और 1 कनाल के इधर रेजिडेंशियल प्लॉट्स थे। अगर आप अप फ्रंट कैश के ऊपर अदा करते हैं तो डेफिनेटली सबसे कम आपको कीमत के अंदर प्लॉट यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप 2 साल की इंस्टॉलमेंट ऑप्ट करेंगे तो 2 साल वाला प्लान आपको मिल जाएगा। 3 साल का इंस्टॉलमेंट करेंगे तो सबसे महंगा मिलेगा प्लॉट, लेकिन 3 साल की इंस्टॉलमेंट आपकी बन जाएगी। द मोमेंट आप इसके ऊपर अपनी डाउन पेमेंट अदा करते हैं, अगर आप 3 साल को ऑप्ट कर रहे हैं तो आपके पास एक 3 साल का पेमेंट प्लान आ जाता है। जब आपके पास ये पेमेंट प्लान आ गया, DHA आपको अलाउ करता है कि पहली इंस्टॉलमेंट पे करने के बाद, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 1 अप्रैल को आपने पहली इंस्टॉलमेंट पे करनी है, पहली इंस्टॉलमेंट पे करने के बाद आप इस प्लॉट को सेल ऑफ कर सकते हैं। जब आपके पास 3 साल का प्लान आ गया तो 3 साल का प्लान कैरी फॉरवर्ड कर रहा है खरीदार के ऊपर, और 3 साल के अंदर, यानी आज यहाँ पे इर्द गिर्द DHA फेज 5 के अंदर भाई 90-95 लाख रुपए का 10 मरला है, 88 लाख रुपए का ये 10 मरला बहुत ग्रो करने वाला है। आपको इस इन्वेस्टमेंट के अंदर बहुत ज्यादा फायदा हो गया। यानी आप ये बता रहे हैं कि बेसिकली जो लोग इसकी तरफ, जिन लोग के निकल आए हैं, वो जब इंस्टॉलमेंट्स इसकी भरेंगे तो 3 साल का प्लान आ जाएगा उनके पास और वो उसको मार्केट में एक इंस्टॉलमेंट डाउन पेमेंट और एक इंस्टॉलमेंट पे करके सेल कर सकते हैं। साथ में मुझे ये बताएं कि अगर कोई आपके पास इस टाइम पे आ जाए कि यार मेरी ये चीज़ बेच दो, तो कोई फायदा वायदा दे देंगे आप उनको?
आपको अगर क्या नाम है वो सस्ता हमें दे देंगे, अगर वो हमें फ़ायदा दे देंगे तो हम उन्हें फ़ायदा दे देंगे। यानी कि अगर कोई सेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से रब्ता करना चाहता है तो ज़रूर वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। इस जगह में प्रॉफिट अभी तो एज सच रिलेटिवली कम है, लेकिन ये जगह इस काबिल है। जैसे मैं आपको एक फेयर एग्जांपल देता हूँ कि DHA फेज 5 में आज के डेट में कम से कम प्लॉट तकरीबन 1 करोड़ 35 लाख रुपए का और ज़्यादा से ज़्यादा प्लॉट तकरीबन 2.25 करोड़ रुपए का एवरेज। यानी अगर मैं सेक्टर ए की बात करूँ तो सेक्टर ए ज़रा सबसे एक्सपेंसिव होगा, सेक्टर GH की बात करूँ क्योंकि वो बहुत पीछे आ जाते हैं तो वो सबसे सस्ते सेक्टर होंगे, या सेक्टर F और F1 भी एक आर्मी अलॉटेड सेक्टर है, वो भी अब डेवलप हो रहा है तो वो सस्ता सेक्टर है। तो अगर मैं ऑन एवरेज बात करूँ, ये अगर 3 साल में आपको अप्रॉक्सीमेटली 1.5 करोड़ रुपए का पड़ रहा है तो 3 साल की इंस्टॉलमेंट प्लान भी है, वो भी एक बहुत बड़ी आसानी है। और ये जगह इस काबिल है इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के अंदर, और 2022 तक जो ये कंटिन्यू करेगा कंस्ट्रक्शन पैकेज इंशाल्लाह, तो उसके अंदर आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको एम्पल ओन मिलने वाला है। और जिसका भी इस जगह के अंदर प्लॉट निकल आया है, या तो सेक्टर J का 10 मरला या फिर सेक्टर K का 1 कनाल, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है। अच्छा, 2 चीज़ें साथ भाई ये बताएं, एक तो पानी का इस ब्लॉक के अंदर, दोनों ब्लॉक्स के अंदर J और K के अंदर बहुत ज़्यादा इशू था, लोगों के माइंड में ये चीज़ थी कि यार ये पानी जो है ना प्लॉटों के ऊपर कहीं नहीं आ जाए, और दूसरा रेलवे ट्रैक है। तो इन दोनों के हवाले से आप बताएं अभी इस टाइम के ऊपर जो आप इसकी सिचुएशन देख रहे हैं कि ये कितना कोई इम्पैक्ट करेगी या कितना इफेक्ट कर सकती है इस रियल एस्टेट को। देखिए, सबसे पहले मैं पानी की बात करता हूँ। पानी डेफिनेटली इस जगह पे मैं सबसे पहले बात की कि यहाँ पे दरिया ये बड़ा कर रहे हैं और ज़्यादा गहरा कर रहे हैं। सो धदोचा डैम से भी उतना ही पानी, और पहले तो पीछे डैम नहीं था। लास्ट टाइम जब यहाँ पे पानी आ गया, जो सेक्टर C के अंदर या सेक्टर A के अंदर जो लो लाइंग एरिया के अंदर पानी आया, तो पीछे कोई डैम नहीं था उस पानी को स्टॉप करने के लिए। पहाड़ों से भी जो बर्फ़ पिघल रही है वो यहाँ पे आ रही है, क्योंकि आगे कोटली का एरिया लगता है। कलर सईदा रोड से अगर आप आगे जा रहे हो तो कोटली वाला एरिया आता है, या इसके बैक साइड पे कहूटा का एरिया आता है, तो रिलेटिवली हाई एलिवेशन का एरिया है। तो उधर से भी जो पानी आ रहा है वो यहाँ पे ओवरफ्लो करने के काबिल था। अब बन रहा है डैम, और एक बहुत मेगा, किसी वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको दिखाएंगे कि वो नेचुरल कप जो कि गवर्नमेंट ने नोट आउट किया है और उसको डैम बना रहे हैं, और ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है, तो पानी नहीं आएगा और एक सीनिक खूबसूरत जगह बनेगी। इसी तरीके से अगर मैं रेलवे लाइन के ऊपर आता हूँ, तो अगर आप रावलपिंडी के स्ट्रक्चर से अच्छे तरीके से वाकिफ हैं, सदर का एरिया बहुत ज़्यादा रेलवे लाइन के पास है, मरी रोड, मरीड चौक रेलवे लाइन के पास है। इसी तरीके से स्कीम 1 बिल्कुल रेलवे लाइन उसके साथ से गुजरती है। ये वो एरियाज हैं जो स्टेशन से लेकर आई वुड से DHA तक जो बीच में प्रोमिनेंट एरियाज आते हैं। स्कीम 1 भी महंगा तरीन स्पेस है, बहुत अच्छा लोकेशन है, चकलाला कैंटोनमेंट के अंदर फॉल करती है। फिर अगर मैं मरीड चौक को देख रहा हूँ, मरीड चौक के पास कोई कमर्शियल प्लॉट कोई सस्ता होगा या कोई घर सस्ता होगा? मरीड चौक इज सुपर एक्सपेंसिव। अगर फिर मैं इसी तरह सदर की बात करूं, सदर रावलपिंडी का एक प्राइम तरीन और एक्सपेंसिव तरीन इलाका है, और आबादी के एतबार से हाँ इट इज़ आई वुड से अ न्यूसेंस। हाँ कि अगर आपके साथ ट्रेन गुजर रही है और आप रोज़ उसकी आवाज़ सुन रहे हैं धड़ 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 धड़, लेकिन आपके घर ऑलमोस्ट उससे जो उसका एक ओपन एरिया छोड़ा है, या तकरीबन 100 मीटर का जो एरिया गवर्नमेंट, ये जो रेलवे की अपनी ज़मीन है और DHA की अपनी ज़मीन, तो आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं आएगा। लेकिन हाँ, अगर ट्रेन रोज़ गुजर रही है तो थोड़ी बहुत न्यूसेंस है, लेकिन ये सिर्फ उनको मगर पूरे ब्लॉक को नहीं होगी, उन प्लॉट्स को होगी जो कि उसके बहुत ज़्यादा करीब होंगे। अच्छा, बहुत ज़्यादा करीब, ठीक हो गया। उसके अलावा साथ भाई और कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं आप? उसके अलावा और कुछ मैं ये ऐड ऑन करना चाहूँगा कि सेक्टर J और K अभी के सबसे प्राइम इन्वेस्टमेंट है, ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगी किसी भी, फिलहाल DHA से, DHA 3 के भी प्लॉट से प्रॉफिटेबल रहेगी, DHA फेज 5 से भी। यानी ये करंटली सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट है जो आप लोग कर सकते हैं। कम अमाउंट के अंदर आप यहाँ पे 10 मरला और 1 कनाल का प्लॉट मार्केट में खरीद सकते हैं। जो लोग बेचना चाहें उनको भी अनकरीब बहुत अच्छे ओन की आवाज़ें हैं। करंट मार्केट के अंदर तो तकरीबन 2-3 लाख रुपए का जनरल प्लॉट 10 मरले के प्लॉट के ऊपर ओन है। कोई कैटेगरी है तो मेरा ख्याल है 4 से 5 लाख रुपए ओन मार्केट के अंदर है, और ये इनिशियल मार्केट का डेफिनेटली ओन इतना ही है। 1 कनाल के प्लॉट्स का भी तकरीबन यही हाल है, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली 1 ईयर डाउन द लाइन जब सितंबर में या 3rd क्वार्टर में 2021 के यहाँ पे पोजेशन आ जाएगा, तो मुमकिन है कि आपके प्लॉट्स पे इसी इन्वेस्टमेंट के ऊपर जो आपने 25 लाख रुपए की, या दूसरी तरफ कोई 40 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट की होगी, इसी इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको 20-20 लाख रुपए के ओन भी इंशाल्लाह मिल सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा फ़ायदा है। वो लोग जो कि इंटरेस्टेड हो इस रियल एस्टेट के अंदर बाइंग पॉइंट ऑफ व्यू से हमसे रब्ता कर सकते हैं। वो लोग जो कि बेचना चाह रहे हैं, जिन लोगों के यहाँ पे बैलेट हो गए हैं, प्लॉट से निकल आए हैं, वो भी हमसे रब्ता कर सकते हैं।
अपना ख्याल रखें। लाइक शेयर सब्सक्राइब, कॉन्टैक्ट डिटेल जो है वो वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन होगी। सब्सक्राइब करें, हम ये देखते हैं कि कर सकते हैं लोग ज़्यादा वीडियोस देखते हैं, देखते ज़्यादा हैं और सब्सक्राइब जो है वो कम करते हैं, तो सब्सक्राइब कर लें, हमारी सपोर्ट करें। उस हवाले से हम मेहनत कर रहे हैं तो अच्छा लगता है हमें। फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और इंस्टा के पेज को भी लाइक कर सकते हैं। We are not earning from our channel. हाँ, we would like more people to see and benefit from the channel, और हम आप लोगों के बेनिफिट के लिए ही ये मेहनत करते हैं। ब्लॉक के में आज हम नहीं जा सके, बट वील प्लान के हम नेक्स्ट टाइम जो है वो जा सके। हमें रास्ता पता चल गया है, आगे से है, बट गाड़ी जो है वो थोड़ी नहीं है तो फिर खराब हो जाएगी। नहीं, कोई अगर हमें अपना कोई वीगो थोड़ी अरसे के लिए कोई देना चाहे, लेंड करना चाहे, तो हम एक वीगो में उधर चक्कर लगाना चाहेंगे। तो अभी वो गाड़ी थोड़ी सी नहीं है हमारे पास, तो ये कि वो फिर उधर जाके ना बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। बट इंशाल्लाह नेक्स्ट कमिंग इंशाल्लाह सीरीज़ के अंदर हम जो है वो ब्लॉक के को भी जाके विज़िट करेंगे, उसको भी दिखाएंगे। बताने का मकसद ये है कि ब्लॉक के ज़्यादा डेवलप है ब्लॉक जे से, तो आप आज इसकी जो डेवलपमेंट देख रहे हैं ब्लॉक के उससे ज़्यादा डेवलप है। इंशाल्लाह आइंदा आने वाली वीडियोज़ के अंदर हम उसको भी जाके कवर करेंगे। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।